झादेरा मेरे आका ने फरमाई नमिनी बाद इल्लाही बादन मा उम्मी अंबिया वना शुहदा तगबितुहुमुल अंबिया व शुहदा यौमल कियामत लिमकानिहिम मिन अल्लाह तआला। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मेरे गुलामो, सारे बंदे अल्लाह दे ने पर कुछ अल्लाह दे बंदे इन दे ने न नबी होणगे न शहीद होणगे, पर कियामत वाले मेरा अल्लाह उन्होंने ऐसा मकाम अता फरमाएगा, वली दे नबी दे शहीद भी उन्होंने रश्क कर दे होंगे। नबी तकदे होंगे ते कहेंगे, वाह मौला ये कौन ने जिन्होंने इन्ना उच्चा मकाम अता फरमाई। शहीद कहेंगे, मौला ये कौन ने। साहबा ने अर्ज की, आका फिर आप ही बयान फरमा दे, वो कौन ने। साबात करते हैं, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खबरना मनहुम वमा अमालुहुम फलअल्लना नुहिबहुम। दसो आका कौन ने, उन्हां दे अमल की ने। मेरे आका ने फरमाया, दो निशानियां ने अल्लाह दे वलियां दियां, एक ओ प्यार एक दूजे नाल खून वेख के नहीं करनगे। चाचे का पुत्र मैं प्यार कराओ, ये मेरे मामे का पुत्र मैं प्यार कराओ, ये मेरी मासी का पुत्र मैं प्यार कराओ, ये चाचा है, मामा है, बाबा है, दादा है, नाना है। फरमाया, रिश्ते की वजह तो नहीं, पीर सियाल लजपाल दादा धन बख्श की अजमेरी, हर अल्लाह का बली बंदे खून वेख के प्यार नहीं करेगा, गुलाम रसूल दोबारा शान बयान फरमाया। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्यामत दे दिन जो उठाए जाएंगे उन्होंने चेहरे नूर दे होने। जान लगे जेड़ा सोना एडा नूर होंगे, क्यामत वाले दिन फिर किन्ना ही नूर होगा। मेरे आका ने फरमाया, इन्ना वजूह हमला नूर, मकाम है जिस मकाम की वजह तो नबी दे शहीद भी रश्क कर दे होंगे और कहते होंगे, मौला ये कौन लोग ने। फरमाया, इन्ना मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि फरमाया, पहली गल चेहरे नूर दे होने ने, दूसरी बात जन्नत अंदर मिंबर लगे होंगे क़यामत वाले दिन, कई लोग पसीने अंदर गर्क होंगे, कई लोग डरते होंगे, कई डुबकियां खा रहे होंगे, सूरज सवाने जाते होगा। फरमाया, लेकिन जेडे अल्लाह के वली ने उन्होंने वास्ते मिंबर लगे होंगे, वह मिंबरा तो जलवागर होंगे, वह मिंबर भी आम नहीं, मेरा अल्लाह उन्होंने वास्ते मिंबर भी नूर दे लगाएगा। उस वक्त आपने आज पढ़ी, फरमाया, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, ला खौफुन अलैहिम इज़ा खाफ़ अन्नास वला हुम यहज़नून इज़ा हज़न अन्नास। हर कोई डरता होगा
ਇਸ ਪੂਰੀ ਰਿਵਾਇਤ ਦੇ ਐਂਡ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਸੈਯਦਨਾ ਫਾਰੂਕ ਆਜ਼ਮ